بسم الله الرحمن الرحيم سب درود شریف پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد میرے ساتھ یہ دعائیہ کلمات پڑھتے جائیں رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اياك نعبد واياك نستعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد يا علي معلمني يا علي معلمني يا علي معلمني ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم آپ سب کو معلوم ہے کہ آج انشاءاللہ ہم نحو کا جو مختصر دورہ ہے اس کا آغاز کریں گے اور آپ کو بتایا تھا کہ یہ 15 اسباق پہ مشتمل ہوگا ان میں سے بعض اسباق ان کا تعلق یاد کرنے سے ہوگا اور باقاعدہ میں وہ پڑھاؤں گا انشاءاللہ اور بعض اسباق آخر میں ایسے ہوں گے کہ جو قواعد ضوابط ہم نے پڑھے ہوں گے ان کا عملی طور پہ اجرا کریں گے قرآن مجید میں اسی طرح عربی کی دیگر کتابوں میں کوشش کریں گے آخری جو 5-6 دن ہے ان میں اجرا کریں گے اس سبق میں آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ جس ترتیب کے مطابق آپ کو پڑھایا جائے کوشش کریں اسی ترتیب کے مطابق آپ اس کو یاد کریں روز کا روز جو سبق آپ کو دیا جائے اس کو یاد کرنا ہے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ یہ شارٹ کورسز کرانے کا مقصد یہی ہے کہ جو علوم اور فنون درس نظامی کے لیے یا قرآن اور حدیث کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے وہ انسان کے ذہن میں زبانی اثر اس سے یاد ہو حفظ ہو میرے والد صاحب محترم والد صاحب آج ہی بتا رہے تھے کہ موریتانیہ یہ افریقہ کے علاقوں میں ایک علاقے کا نام ہے موریتانیہ بڑے بڑے علماء وہاں کی موجود ہے یہ شیخ امین الشنقیطی رحمۃ اللہ علیہ ان کا نام سنا ہوگا ازواء التفسیر والے ازواء التفسیر ہے یا ازواء البیان کے نام سے ان کی بڑی مشہور تفسیر ہے تو وہاں پہ تقریباً 20 کے قریب مختلف فنون زبانی ازبر یاد کرائے جاتے ہیں ٹھیک ہے اور یہ المنجد یہ عربی لغت کی کتابیں ہیں وہاں پہ تو ہر ایک کو عام زبانی یاد ہے 6-7 سال کی عمر میں یعنی بچے حفظ کرتے ہیں بخاری شریف زبانی ازبر یاد ہے یہاں تک کہ مختلف تفاسیر جو ہے وہ وہاں افراد کو یاد ہے اور نہ صرف مرد حضرات بلکہ خواتین بھی بہت زیادہ آگے ہیں خواتین کو بھی یہ تمام چیزیں اور یہ تمام کتابیں وہاں زبانی ازبر یاد ہے تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان اگر محنت کرے تو یہ فنون جو ہے جو درس نظامی میں پڑھائے جاتے ہیں یہ انسان کو زبانی ازبر یاد ہو سکتے ہیں بس یہ ہے کہ درس نظامی میں چونکہ ہم 2-3 سال مسلسل صرف بھی پڑھتے ہیں نحو بھی پڑھتے ہیں وہ کتاب پڑھائی جاتی ہے ہمارے ہاں ہم وہ کتاب مکمل کر لیتے ہیں امتحان آ جاتے ہیں امتحان کی تیاری کر کے بس صرف کی کتاب رکھ لی وہ ذہن سے نکل گئی ہم بھی یہی سمجھتے ہو صرف تو بہت مشکل ہے نحو بہت مشکل ہے 100-200 صفحات پہ مشتمل ہے تو 200 صفحات کون یاد کر سکتا ہے تو یہ ہمارے ذہن میں بیٹھا ہوتا ہے اس کی وجہ سے پھر ہمیں مہارت حاصل نہیں ہوتی یہ صرف اور نحو جو ہے یہ تو بنیادی علوم ہے ان کے ذریعے سے عربی کتابوں کو اسی طرح قرآن اور حدیث کو سمجھنا ہوتا ہے ان کے لیے یہ ایک آلے کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں
अगर इनमें कमजोरी हमारी रहती है फिर आगे कुरान और हदीस को समझने में भी हमें काफ़ी मुश्किल पेश आती है। तो कल भी मैंने आपको बताया था कि सर्फ और नहव हम पढ़ते तो रहते हैं लेकिन हमें याद नहीं होता। मैंने एक मिसाल दी थी कि एक बंदे के पास मुख्तलिफ किताबें हैं, सारी किताबें मौजूद हैं मुख्तलिफ मौजूआत पे, लेकिन उसने तरतीब के मुताबिक एक जगह पे नहीं रखे बल्कि कोई किताब इधर है कोई इधर है, खल्त मल्ट किए हुए हैं, सब किताबें मिक्स है। अब उसे किसी किताब की ज़रूरत पेश आती है कि मसलन मुझे हिदायतुन्नहव किताब चाहिए, उसे ये भी कन्फर्म मालूम है कि वो किताब उसके पास मौजूद है, उसने ख़रीदी थी, उसका मुताला भी किया था, लेकिन अब जब वो ढूंढने लगता है घंटे लग जाते हैं, घंटा दो घंटे बाद वो किताब मिलती है क्योंकि तरतीब के मुताबिक उसने किताबें नहीं रखी। दूसरी तरफ एक दूसरा बंदा है वो तरतीब के मुताबिक किताबें रखता है, हदीस की किताबें एक अलमारी में, फ़िक्ह की किताबें दूसरी अलमारी में, और इसी तरह तफसीर की किताबें तीसरी अलमारी में, तरतीब के मुताबिक उसने रख दिए। अब उसे जब किसी किताब की ज़रूरत होती है वो फौरन ढूंढ के निकाल लेता है, उसको कोई मुश्किल पेश नहीं आती। बिल्कुल इसी तरह हमारी सूरत हाल होती है कि हम सर्फ और नहव के कवायद तो पढ़ते हैं याद करते हैं लेकिन वो अपने जहन में तरतीब के मुताबिक नहीं रखते, जिसकी वजह से जब हमें किसी कायदे की ज़रूरत पड़ती है तो हमें पता ही नहीं होता। तो हमें ये चाहिए कि तरतीब के मुताबिक इन कवायद को और इन ज़वाबित को याद करें ताकि कल को ज़रूरत पड़े तो हमें कोई मुश्किल पेश ना आए। तो इसी मकसद के पेश नज़र ये तरतीब आपको बताई जाएगी, इसके मुताबिक आपने याद करना है। सबक शुरू करने से पहले तालिब इल्म को ये चाहिए कि वो अपनी नीयत खालिस करे सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा पेश नज़र हो। ये हदीस की किताबें इंशाल्लाह आप पढ़ेंगे, वहाँ पे हर हदीस की किताब जो है उनके उसकी इब्तिदा जो है इन्नमल अमालु बिन्नियात वाली हदीस से करते हैं, बिलखसूस ये बुखारी शरीफ की किताब है तो उसमें इन्नमल अमालु बिन्नियात से करते हैं। वजह यही है बताते हैं उलमाए किराम कि चूँकि ये बड़ा अजीम शान सफ़र आपका शुरू होने वाला है, हदीस का इलम हासिल करने वाले हैं आप सब, दीन का इलम हासिल करने वाले हैं, तो अगर इंसान की नीयत ही दुरुस्त ना हो तो काम जितना भी नेक हो सवाब वाला काम हो अगर इंसान की नीयत दुरुस्त नहीं है तो वो काम उसके लिए वबाल जान बन जाता है। मशहूर हदीस है क़ारी आलिम मुजाहिद इन तीन अफराद के बारे में फैसला किया जाएगा कि जहन्नुम में इनको डाल दिया जाए, वो अर्ज़ करेंगे कि हमने आपके रास्ते में कुरान मजीद की तिलावत की, कुरान मजीद की तालीम दी, मुजाहिद अर्ज़ किया मैंने आपके दीन की खातिर अपने जान का नजराना पेश किया, आलिम अर्ज करेगा कि या सखी अर्ज़ करेगा कि मैंने तो आपके गरीब लोगों की मदद की, सदक़ात दिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएंगे आप सब ने ये काम किए मैं मानता हूँ लेकिन जिस मकसद के लिए तुम लोगों ने किए, शोहरत हासिल करने के लिए, लोग ये कहें कि मैं बहादुर हूँ, लोग ये कहें कि बेहतरीन आलिम है, बेहतरीन क़ारी है, बहुत सखी है, वो आप लोगों को दुनिया में शोहरत हासिल हो चुकी है, आखिरत में आपके लिए कुछ नहीं है। हालांकि ये तीनों काम क्या है, बिल्कुल नेक है, सवाब मिलता है इन पे, लेकिन सिर्फ एक नीयत की वजह से ये काम इंसान के लिए वबाले जान बन सकते हैं। इसलिए हम सबको चाहिए कि अपनी नीयत दुरुस्त कर लें, हमारी नीयत अल्लाह की रजा के लिए हो, ठीक है। और कल भी आपको बताया था कि जब भी आपने सबक के लिए क्लास के लिए आना हो तो अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे होना है और ये दुआ करनी है कि ए अल्लाह इस अजीम काम को हम सीखने के लिए आए हैं, जमा हुए हैं, इस काम को सीखने में जितनी भी रुकावटें हैं उन सब को दूर फरमा, इसमें हमारी मदद फरमा, इसको हमारे लिए आसान फरमा, हमारे कुव्वत हिफ्ज में और कुव्वत फहम में बरकत नसीब फरमा। ये एक चंद बातें हैं, इनकी तरफ आपने तवज्जो देना है, ठीक है।
और ये सर्फ नहाव या इस तरह दीगर फनून जो है कि मुश्किल नहीं है, इंतहाई आसान है, बस ये है कि इंसान तवज्जो के साथ और तरीके के मुताबिक मेहनत करे और याद करे। बहुत से लोग हैं मेहनत करते हैं, हर मेहनत जो है वो फ़ायदेमंद नहीं होती, बल्कि इंसान तरीके से मेहनत करे तो वो इंसान के लिए फ़ायदेमंद है। बाज लोग हैं सुबह से शाम तक काम में लगे हुए मेहनत कर रही हैं लेकिन हासिल बहुत कम होता है उन्हें। लेकिन बाज अफराद ऐसे होते हैं कि मेहनत कम करते हैं लेकिन उन्हें हासिल बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि वो सही तरीके के मुताबिक मेहनत करते हैं। जो उस फील्ड के माहिर होते हैं, जिनको अल्लाह ताला ने महारत दी होती है, उनसे मशवरा करके फिर उसके मुताबिक वो मेहनत करते हैं। तो जो माहिरीन फन से मशवरा करके किसी फील्ड में मेहनत करता है तो वो कम मेहनत करके बहुत ज़्यादा कुछ हासिल करता है, लेकिन अगर इंसान अज खुद मेहनत शुरू कर दे तो उसे उस बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी लेकिन हासिल बहुत कम होगा। ठीक है, तो इसीलिए ये सर्फ और नहव के हवाले से आज नहव के हवाले से हम मेहनत शुरू करेंगे, और जिस तरीके से मैं आपको बता दूं इसके मुताबिक आप लोगों ने मेहनत करनी है, और जो बातें आपको बताई जाए उसको इसी तरीके के मुताबिक याद करना है, इंशाल्लाह आपके लिए आसानी होगी। इसमें आप अक्सर चीज़ें पढ़ चुके हैं, बल्कि इनको सिर्फ हमने दोहराना है, और जो सबक आपको दिया जाए मैं कोशिश करूँगा रोज़ाना कुरान से आपको मैं असाइनमेंट वगैरह दिया करूँगा, आपने उसमें से मिसालें निकालनी होंगे। ठीक है, इस तरीके से आपकी प्रैक्टिस भी होती जाएगी, और बाकायदा जो अमली तौर पे हमने इजरा करना होगा वो आखिरी 5-6 दिनों में करेंगे। तो सबसे पहले आपके सामने ये नज़र आ रहा है, यहाँ पे लिखा हुआ है लफ्ज, तो हर बोल जो इंसान के मुंह से निकलता है उसे लफ्ज कहते हैं। कोई भी हम गुफ्तगू करते हैं तो ये जो हमारे मुंह से बोल निकलते हैं उन्हें क्या कहते हैं, लफ्ज। अब बाज़ अल्फाज जो होते हैं बेमाना होते हैं और बाज़ बामाना होते हैं। बेमाना अल्फाज को मुहमल कहते हैं, मुहमल, मीम के ऊपर पेश, मुहमल। बेमाना अल्फाज को क्या कहते हैं, मुहमल, और बामाना अल्फाज को मौजू कहते हैं। बेमाना अल्फाज को मुहमल और बामाना अल्फाज को मौजू कहते हैं। जैसे पानी शानी या पानी वानी, रोटी वोठी। अब देखिए पानी एक लफ्ज़ है और एक वानी लफ्ज है। पानी जो है ये बामाना है, इसका एक माना है। वानी जो है बेमाना है, मुहमल है। रोटी वोठी, रोटी जो है ये बामाना लफ्ज है, और वोठी ये बेमाना लफ्ज है यानी मुहमल है। तो इल्मुन्नहु में या इल्मुस्सर्फ में ये बेमाना अल्फाज, चूंकि उनका कोई मकसद होता नहीं है, तो किसी इलम में भी उससे गुफ्तगू नहीं की जाती। किसी भी इलम में बेमाना अल्फाज से गुफ्तगू नहीं की जाती, बल्कि बामाना अल्फाज से, मौजू अल्फाज से गुफ्तगू करनी होती है। ठीक है, तो अब ये जो लफ्ज़ मौजू है यानी बामाना जो अल्फाज है उनके फिर आगे दो किस्में बनती हैं। मौजू के कितने किस्में बनते हैं, दो, मुरक्कब और मुफरत, बल्कि इसके बरक्स करते हैं, अच्छा है, मुफरत और मुरक्कब, मुफरद और मुरक्कब। मुफरद जो है जैसे लफ्ज़ वाज़े है एक, मुफरद एक को कहते हैं, मुरक्कब दो या दो से ज्यादा अल्फाज से जो बनता है, दो या दो से ज्यादा जो अल्फाज से बने उसे क्या कहते हैं, मुरक्कब कहते हैं। तो मुफरद का माना क्या होता है, जिसमें एक लफ्ज़ हो, जिसमें क्या हो, एक लफ्ज हो, या जो एक माना पे दलालत करे, जो एक माना बताए,
ठीक है। अब मुफ़रद का दूसरा नाम भी है, मुफ़रद का क्या है, एक दूसरा नाम भी है जिसे कलीमा कहते हैं। मुफ़रद का दूसरा नाम क्या है? कलीमा। मुफ़रद का माना मैंने बताया, जो एक माना पे दलालत करे उसे मुफ़रद कहते हैं, ठीक है। और मुफ़रद का दूसरा नाम है कलीमा, और फिर मुफ़रद या कलीमा जो भी कहें आप, इनकी फिर तीन किस्में बनती है, इसम, फेल और हर्फ। इसम, फेल और हर्फ। तो इसको आपने इसी तरीके के मुताबिक याद करना है कि जो बोल भी इंसान के मुंह से निकलती हैं उन्हें लफ्ज़ कहते हैं। फिर लफ्ज़ की दो किस्में हैं, मुहमल और मौजू, मुहमल बेमाना और मौजू बामाना। और फिर मौजू की आगे दो किस्में हैं, मुफ़रद और मुरक्कब, ठीक है। मुफ़रद एक लफ्ज़ यानी जो एक माना पे दलालत करे, मुरक्कब जो दो अल्फाज से मिल के बनता हो, ठीक है। मुफ़रद का दूसरा नाम कलीमा है, और फिर कलीमा की तीन किस्में हैं, इसम, फेल और हर्फ। इसम, फेल और हर्फ, ठीक है। तो हमारी ज़्यादातर गुफ्तगु नहव में इसम से होगी, फेल से इतनी गुफ्तगु नहीं होगी, इसम और हर्फ से ज़्यादातर गुफ्तगु होगी। इसका ये मतलब नहीं है कि नहव में सिर्फ इसम से ही बहस की जाती है, ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि ज़्यादातर बहस जो नहव में होती है इसम से होती है, फेल से भी बहस होती है लेकिन बहुत कम। इसी तरह सर्फ में ज़्यादातर बहस जो है वो फेल से की जाती है, इसम से बहुत कम बहस होती है, इसमें फाइल, इसमें मफ़ूल, इसमें सर्फ, सिफ्त मुशब्बा वगैरह, ठीक है। तो यहाँ पर ये बात भी याद रखें कि जो भी मज़मून है, जो भी कलाम है, किसी भी जुबान से उसका ताल्लुक हो, उसमें हरूफ तहजी भी होते हैं। हरूफ तहजी अलिफ बा ता सा, या जिस जुबान की भी जो अल्फाज है हरूफ तहजी है, तो उनके तलफ़ुज से जो बहस की जाती है वो तजवीद में बहस की जाती है कि इस हर्फ को किस तरीके से पढ़ना है, मोटा पढ़ना है, बारीक पढ़ना है, तो उसका ताल्लुक इल्म तजवीद से होता है, ठीक है। और फिर लफ्ज को किस तरीके से अदा करना है, यानी दो तीन अल्फाज जब मिल के एक सीगा बन जाता है तो उसको किस तरीके से अदा करना है और उससे मजीद अल्फाज कैसे बनाने हैं, उसकी बहस जो है सर्फ में की जाती है। मसलन एक लफ्ज है ज़राबा, अब इससे ज़ारिब कैसे बनाना है, यज़रिबु कैसे बनाना है, मजरूब कैसे बनाना है, क्या तरीका है, तो इस हवाले से जो गुफ्तगु होती है वो सर्फ में बहस की जाती है। और नहव में सिर्फ जो लफ्ज का आखिरी कलिमा होता है कि उसके ऊपर ज़बर पढ़ना है, ज़ेर पढ़ना है, पेश पढ़ना है, इसके बारे में बताया जाता है। इल्मुन नहव में हमें ये बताया जाएगा कि लफ्ज का जो आखिरी कलिमा है उस पर ज़बर पढ़ना है, पेश पढ़ना है, ज़ेर पढ़ना है या सुकून पढ़ना है, और सर्फ में आखिरी कलमे के अलावा जो बाकी अल्फाज है उसके बारे में बताया जाता है। तो बहरहाल ज़्यादातर हमारी बहस यहाँ पे इसम पे, इसम से मुताल्लिक होगी। तो इसम जो है आप सबको मालूम है नाम को कहते हैं, आम तारुफ इसका क्या है, नाम। नहव के इस्तिलाह में इसम की तारीफ इंतहाई आसान है, वो कलिमा है या वो लफ्ज है जो अपने माना पे खुद दलालत करे, जो किसी का मुहताज ना हो, किसी पे इन्हिसार ना करता हो, खुद मुख्तार हो, खुद कफील हो, अपना माना खुद बता सकता है, अपना तारुफ खुद करा सकता है। और दूसरी बात, तीनों जमानों में से कोई जमाना भी उसमें मौजूद ना हो। तीन जमाने हैं ना, माजी, मुजारे, माजी और हाल मुस्तकबिल, ये तीन जमाने हैं। तो इन तीनों जमानों में से कोई जमाना भी ना पाया जाए
तो उसे इसम कहते हैं। तो दो बातें हुई, एक ये है कि अपना माना खुद बताएगा, अपना माना क्या करेगा, इसम खुद बताएगा, और दूसरी बात ये कि तीनों जमानों में से कोई एक जमाना भी उसमें नहीं पाया जाएगा। जैसे लफ्ज अहमद है, अब अहमद का माना है कि एक इंसान का नाम है, लेकिन इसमें कोई जमाना नहीं पाया जाता। तो लफ्ज अहमद जो है यह अपना तारुफ कराने में खुद कफील है, किसी दूसरे लफ्ज का मोहताज नहीं है, ठीक है। इसी तरह फील जो है ये भी खुद कफील है, खुद मुख्तार है, किसी पे मुनहसर नहीं है, इसका इन्हिसार किसी पे नहीं है, अपना माना खुद बताता है कि मैं फेल हूँ। लेकिन इसमें एक इजाफी खसूसियत भी है कि तीनों जमानों में से कोई एक जमाना पाया जाता है इसमें, माजी में से, हाल में से, या मुस्तकबिल में से कोई ना कोई जमाना इसमें पाया जाता है। फेल का माना ही यही होता है कि कोई काम करे, अब वो काम जो है या तो माजी में, पास्ट में होता है, या प्रेजेंट में होता है, या फ्यूचर में होता है, ठीक है। तो फेल में दो सिफात होंगी कि अपना माना भी खुद बता सकता है, किसी का मोहताज नहीं है, और तीनों जमानों में से कोई एक जमाना भी उसमें नहीं पाया जा सकता, उसमें पाया जाएगा, तीनों जमानों में से कोई जमाना उसमें पाया जाएगा। और हर्फ जो है ये मोहताज है, खुद कफील नहीं है, कभी इसम का मोहताज होगा और कभी फेल का मोहताज होगा, कभी इसम का मोहताज होगा, कभी फेल का, कभी दोनों का मोहताज होगा। अपना माना, अपना तारुफ खुद नहीं कर सकता, नहीं करा सकता, ठीक है। तो आपने इसम की अलामात वगैरह आप पढ़ी होंगी, यहाँ पे मैं नहीं दोहराऊंगा, बल्कि आपने कल इल्मुन्नाहव से या किसी भी किताब से, नाहव से मुतालिक जो किताब होगी उसमें आपने देख लेना है कि ना इसम की क्या अलामात बताई गई है। मसलन इसम के शिरों में अलिफ लाम आता है, तो जिस लफ्ज़ के शिरों में भी अल आ जाए, अल, वो आपने समझ लेना है कि इसम है। इसी तरह उसके शिरों में हर्फ जर आता है, जैसे लिल्लाही, बिल्लाही, ठीक है। आखिर में तनवीन, उस लफ्ज़ के आखिर में तनवीन भी मौजूद होती है, ठीक है। तो जिस लफ्ज़ के आखिर में तनवीन मौजूद हो तो आपने समझना है कि वो इसम है। तो इसम के बारे में कुछ अलामात बताई गई है, वो एक मरतबा आपने मुताला करना है, एक मरतबा आपने क्या करना है, मुताला करना है। याद हो जाए तो बहुत अच्छा, याद ना हो तो कोई भी परेशानी की बात नहीं है, ठीक है। यहाँ तक बात समझ आ गई। अब हमने आगे निकलना है इसम की तरफ। अच्छा, इसम की तरफ जाने से पहले यहाँ पे तीन जमानों के हवाले से बात आई, तो हमारे एक उस्ताद से अल्लाह ताला उन्हें हिदायत भी नसीब करें, और जहाँ पे भी मौजूद है खुश रहें, आबाद रहें। हमें इंग्लिश पढ़ाया करती थी, इंग्लिश लैंग्वेज सिखाया करते थे वो, तो जब टेंसेस वगैरह करवा रहे थे बड़ी अजीब अजीब नुकात जो है वो बताया करती थी। कहते थे कि टेंस जो है, इनको टेंस क्यों कहते हैं, असल में टेंस जो है ये टेंशन से है। तो हर जमाने में टेंशन चूंकि मौजूद होता है, हर इंसान के पास कोई ना कोई टेंशन होती है, चाहे वो पास्ट में हो, प्रेजेंट में हो, फ्यूचर में हो, तो उसे ना कोई ना कोई टेंशन होती है, कोई परेशानी लाहिक होती है, इसलिए टेंस को भी इसी टेंशन से निकाला गया, टेंस बताया गया। तो बहरहाल, तो ये लफ्ज इसम जो आपको बताया, ये आपके सामने जो खाका है ये पूरा नहव का तकरीबन पूरा खाका है, ठीक है। इसम की मुख्तलिफ तकसीमात है, इनको हमने मुकम्मल करना है। इसके अलावा मुरक्कब की कुछ किस्में हैं और हर्फ के कुछ अकसाम है और तवाबे, फिर ये इल्मुन्नहव हमारा मुकम्मल हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद इजरा हम करेंगे। आज हम थोड़ा मकदार जो है कम है और स्पीड भी हमारी बहुत कम है, कल से इंशाल्लाह मकदार हम बढ़ा देंगे।
तो आज हम पढ़ेंगे इस्म की तकसीमात को। तो पहली तकसीम जो है बेतबार तायुन व आदम तायुन के है कि जो इस्म है या जो लफ्ज़ है वो मुतायन है या मुतायन नहीं है। दूसरी तकसीम जो है बेतबार जिन्स के है कि जिन्स के एतबार से यानी इस्म जो या तो मुज़क्कर होगा या मुअन्नस। तीसरी तकसीम बेतबार तादाद की होगी यानी इस्म जो है वाहिद है तस्निया है या जम है। इसी तरह चौथी तकसीम बेतबार कबूल एराब व आदम कबूल एराब कि बाज़ अस्मा ऐसे जो एराब को कबूल करती हैं यानी ज़बर ज़ेर पेश को और बाज़ कबूल ही नहीं करते। और इसी तरह बेतबार अमल भी एक तकसीम है, बाज़ अस्मा ऐसे हैं जो अमल करती हैं और बाज़ अमल नहीं करती, उन पर अमल होता है जिन्हें मामूल कहते हैं। इसी तरह एक तकसीम बेतबार इश्तिकाक व आदम इश्तिकाक के हैं। तो आपने इसी तरह याद करना है इनके नाम, ठीक है, रोज़ाना पढ़ेंगे भी इंशाल्लाह। तो कोशिश ये करना है कि इस्म के तकरीबन छः तकसीमात है। पहली तकसीम बेतबार तायुन व आदम तायुन की, दूसरी तकसीम बेतबार जिन्स की, तीसरी तकसीम बेतबार तादाद की, चौथी तकसीम बेतबार कबूल एराब व आदम कबूल एराब, पाँचवीं तकसीम बेतबार अमल और छठी तकसीम बेतबार इश्तिकाक व आदम इश्तिकाक की। इस तरतीब के मुताबिक आप लोगों ने ये नाम याद करने हैं, ठीक है। आज हम पहली तकसीम जो है बेतबार तायुन व आदम तायुन की इस हवाले से पढ़ेंगे। तो इस्म की पहली तकसीम जो है वो बेतबार तायुन व आदम तायुन के हैं। पहली तकसीम क्या है? बेतबार तायुन व आदम तायुन के। तो बेतबार तायुन व आदम तायुन के इस्म की दो किस्में हैं। बेतबार तायुन व आदम तायुन के इस्म की दो किस्में हैं, नंबर एक मारिफा, नंबर दो नकीरा। नंबर एक मारिफा, नंबर दो नकीरा। तो बेतबार तायुन व आदम तायुन के इस्म की कितनी किस्में हो गई? दो किस्में, मारिफा और नकरा। मारिफा और नकरा। तो मारिफा का माना होता है वो इस्म जो किसी मुअय्यन चीज पे दलालत करे, जो किसी एक मुतायन चीज को के बारे में बताए, ठीक है। और नकरा का माना होता है जो किसी गैर मुअय्यन चीज पे दलालत करे, जैसे मक्का, अहमद, लाहौर, ये सब मारिफा है। जब हम लाहौर बोलते हैं तो हमारे जहन में फौरन लाहौर का जो खाका है, नक्शा है, वो सामने आ जाता है। कराची बोलते हैं तो कराची का खाका नक्शा हमारे जहन में आ जाता है। दारुल उलूम कराची बोलते हैं, दारुल उलूम, हमारे जहन में फौरन दारुल उलूम कराची का खाका तस्वीर आ जाती है। मक्का बोलते हैं तो मक्का मुकर्रमा की तस्वीर हमारे जहन में आ जाती है। तो ये तमाम अल्फाज जो है ये मारिफा है, क्योंकि जब हम इनको बोलते हैं हमें खुद भी एक खास चीज की तस्वीर सामने हमारे जहन में आ जाती है और सामने जो सुनने वाला होता है उसे भी एक खाका और एक खास चीज की तस्वीर उसके जहन में आ जाती है, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं कि वो इसम जो किसी मुतायन चीज पे दलालत करे, वो इसम जो किसी मुतायन चीज पे दलालत करे वो मारिफा है। और नकर से मुराद वो इसम जो किसी गैर मुआयन चीज पे दलालत करे, जैसे कोई आदमी, कोई मस्जिद, कोई किताब, रजुलुन कोई आदमी, मस्जिदुन कोई मस्जिद, किताबुन कोई किताब। अब ये किताबुन जब कोई कहता है, किताबें तो बेशुमार है, हदीस की किताबें हैं, तफसीर की किताबें हैं, फिका की किताबें हैं, कोई एक खास किताब मुराद नहीं है। इंसान के जहन में जब आप बोलेंगे किताब, इंसान के जहन में फौरन सवाल होगा ये कौन सी किताब मुराद ले रहा होगा, तफसीर की, हदीस की, फिका की, कौन सी किताब। इसी तरह जब कोई कहता है आदमी, रजुल,
अब उसके जहन में आता है कौन सा आदमी है, कौन सा, तो गोया कि ये मुतायन नहीं होता, ये नकरा हम, ठीक है। मारिफा के बारे में फिर हम पढ़ेंगे कि मारिफा की तकरीबन 7 किस्में हैं। मारिफा की कितनी किस्में हैं? 7 किस्में हैं। नंबर 1 जमाइर, नंबर 1 जमीर या जमाइर, ठीक है, इसमें जमीर भी कहते हैं इसको, इसकी जमा है जमाइर। नंबर 2 आलम, आलम इलम नहीं पढ़ना है इसको, आयन लाम के ऊपर जबर आलम, इसकी जमा आलाम, इसकी जमा क्या होगी आलाम, हमजा के नीचे जेर नहीं पढ़ना, बाज लोग एलाम पढ़ते हैं, एलाम नहीं है बल्कि आलाम, हमजा के ऊपर जबर पढ़ना है, ठीक है। आलम से मुराद होता है नाम, ठीक है, वजाहत आगे आ जाएगी। अस्मा इशारा, यानी ऐसे अस्मा जिनके जरिए से किसी की तरफ इशारा किया जाए, इसी तरह अस्माए मौसूला, अस्माए मौसूला, और इसी तरह मुआरफ बिल्लाम, मुआरफ बिल्लाम। ये लफ्ज जरा मुश्किल है, मफहूम इसका बड़ा आसान है, यानी अल लफ्ज के शिरों में जो अल आता है अलहम्दु, अब ये शिरों में अल जो आ रहा है इसको कहते हैं मुआरफ बिल्लाम या मारिफा बलाम, मारिफा बअल, मारिफा बअल यानी अल के जरिए से मारिफा। इसी तरह मारिफा बमुजाफ यानी इजाफत की वजह से मारिफा। ये जो पहले हम 5 किस्में पढ़ चुके हैं इनमें से किसी एक की तरफ मुजाफ होगा, ठीक है, और आखिर में है मारिफा बनिदा, मारिफा बनिदा निदा के जरिए से मारिफा। ये परेशानी की तरफ नहीं जाना, बिलखसूस जो बाज नई तालिबात है जिन्होंने नहव पहले नहीं पढ़ी, उनके उनके लिए ये अल्फाज बिल्कुल नए हैं, मुश्किल लग रही होंगी, तो इस हवाले से परेशान नहीं होना, बहुत आसान है। अभी जब आप पढ़ेंगे तफसीर वजाहत इसकी आगे आज आ रही है तो आपके लिए मज़ीद आसान हो जाएंगे। तो बेतहर तयन वादम तयन इसम की 2 किस्में हो गई, मारिफा और नकरा। मारिफा से मुराद जो किसी एक मुआयन चीज़ पर दलालत करे, और नकरा से मुराद जो किसी गैर मुआयन चीज़ पर दलालत करे। फिर मारिफा की तकरीबन 7 किस्में बताई। पहली किस्म जो है जमाइर, जमाइर जमीर की जमा है, इसमें जमीर जिसे कहते हैं, इसको आप इंग्लिश में प्रोनाउन कहते हैं, ठीक है, तो जमीर जो है जमाइर जितने भी है वो सब के सब मारिफा है। जमीर कोई भी होगी वो क्या होगी? मारिफा। तो जमीर के बारे में आपको मालूम है जो किसी किसी नाम की जगह बोला जाए, किसी नाम की जगह जो चीज़ बोली जाती है उसे ज़मीर कहते हैं। जैसे अना अंत हुआ, अना यानी मैं, अंत आप, हुआ वो, ठीक है, ये नीचे एक मिसाल भी दी ज़मीर की। तो ज़मीर जो है ये भी मारिफा की किस्म है, मज़ीद तफसीलात पढ़ेंगे इस ज़मीर के बारे में। आलम जो है नाम को कहते हैं, आलम किसे कहते हैं? नाम को कहते हैं। ये ज़रा तरतीब आगे पीछे हो गई, पहले ये आलम आना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे तरतीब जो लगाई गई है पहले आलम फिर उसके बाद जमाइर आने चाहिए। तरतीब क्या हो कि पहले आलम हो और फिर उसके बाद जमाइर। तो आलम से मुराद किसी खास जगह, खास शख्स या खास चीज का नाम, आलम से मुराद क्या है? नाम को कहते हैं। अब वो नाम जो है खास जगह का भी हो सकता है, खास चीज का भी हो सकता है, खास शख्स का भी नाम हो सकता है, जैसे मोहम्मद है, मक्का है, जमजम है, ठीक है, अहमद है। तीसरे नंबर पे अस्माए इशारा, वो इस्म जिसके जरिए से किसी चीज की तरफ इशारा किया जाए, ऐसे अस्मा, ऐसे नाम जिनके जरिए से किसी की तरफ इशारा किया जाता है। बाज़ औक़ात जब हम गुफ्तगू करते हैं किसी चीज़ की तरफ इशारा करना पड़ता है, अब अरबी ज़ुबान में इशारा करने के लिए कौन से अल्फाज इस्तेमाल होते हैं,
तो उन्हें अस्माई इशारा कहते हैं, जैसे हाजा, ये, जालिका, वो। इंशाल्लाह तफसील से पढ़ेंगे कि अस्माई इशारात कौन से हैं। अब यहाँ पे हमने सिर्फ ये याद रखना है कि अस्माई इशारात जो है ये भी मारिफा हैं, आलम भी मारिफा है, जमीर भी मारिफा है। इसी तरह अस्माई मौसूला, तो इसका जरा समझना अभी फिलहाल आपके लिए थोड़ा मुश्किल होगा, मिसालों से इंशाल्लाह इसकी वजाहत हो जाएगी। यहाँ पे वैसे थोड़ा जहन में रखें कि वो इसम है जो सिला के जरिए किसी मुतायन चीज पे दलालत करे, जैसे अल्लज़ी, वो जो, अल्लज़ी, वो जो। अब इसकी सिला मौजूद नहीं है, जब सिला आ जाएगी इसके साथ तब ये किसी एक मुतायन चीज पे दलालत करती है। बहरहाल अस्माए मौसूला जितने भी है, अल्लज़ी, अल्लज़ानी, अल्लती, अल्लतानी, अल्लाती, अल्लवाती, उलाइका, ये कुरान मजीद में इस्तेमाल होते हैं, तो आपने फौरन जहन में लेके आना ये तो मारिफा है। आपके जहन में क्या आना चाहिए, तो मारिफा है, ठीक है। इसी तरह मारिफा बअल या मुअर्रफ बिल्लाम भी कह सकते हैं, और मारिफा बअल, ये लफ्ज नाम जरा मुश्किल है लेकिन मफहूम इसका बड़ा आसान है। किसी भी लफ्ज के शुरू में जो अल है उसे मुअर्रफ बिल्लाम कहते हैं या मारिफा बअल कहते हैं। लफ्ज अल के जरिए से जो मारिफा होता है, जैसे अल किताब, ये लफ्ज के शुरू में अल लेके आए हैं किताब के शुरू में, तो ये मारिफा हो गया। जैसे अर रजुल, रजुल कहते हैं आदमी को, ये नकरा होता है, जब उसके शुरू में अल लगा देंगे तो वो मारिफा हो जाएगा। तो कुरान मजीद की जब आप तिलावत करेंगे वहां पे जो अल्फाज होंगे, जिन अल्फाज की शुरू में अल होगा वो आप उन्हें मारिफा कहेंगे, जैसे अल्हम्दु, अल आलमीन, अर रहमान, अर रहीम, अद्दीन, अस्सिरात, कितने अल्फाज आ गए। बस आज से आपने बस ये आहद करना है, ये इरादा करना है कि जब भी आप कुरान मजीद की तिलावत करेंगे, ये नहव के जो कवायद जवाबित आपने पढ़े हैं, इसको आपने देखना है कि ये जो हमने नहव पढ़ी है उसमें ये लफ्ज़ क्या है, क्या चीज़ बन रही है, ठीक है। इंशाल्लाह बड़ा फ़ायदा होगा। छठे नंबर पे मारिफा ब मुजाफ, यानी मुजाफ के जरिए से मारिफा बने। ये जो पहले हम पांच पढ़ चुके हैं इनमें से किसी की तरफ मुजाफ होगा, जैसे रसूलुल्लाह, रसूल, कोई रसूल नकरा है, लेकिन आगे जो लफ्ज है अल्लाह, ये अल्लाह जो है ये आलम है, नाम है ना आलम, तो रसूल की इजाफत अल्लाह की तरफ हो गई, तो लफ्ज रसूल भी क्या हो गया, मारिफा बन गया, तो इसको मारिफा ब मुजाफ कहते हैं। जैसे रसूलुल्लाह, जैसे किताब मुहम्मद, यानी मुहम्मद की किताब। अब लफ्ज किताब जो है नकरा है, लफ्ज किताब क्या है, नकरा है, लेकिन इसकी इजाफत जो है मुहम्मद की तरफ हो गई, मुहम्मद आलम है, मारिफा है, तो जब मारिफा की तरफ इजाफत होती है तो वो नकरा या वो लफ्ज भी मारिफा बन जाता है। इसी तरह किताबुहू, उसकी किताब, किताबुहू, उसकी किताब, हू जो है जमीर है, तो जब किताब की इजाफत जमीर की तरफ हो गई तो ये किताब क्या हो गया, मारिफा हो गया, ये मारिफा बमुजाफ है। आगे आखिर में मारिफा बनिदा, जो हर्फ निदा के जरिए से मारिफा बन जाए। हरूफ निदा हम पढ़ेंगे, मशहूर जो हर्फ निदा है या है। हरूफ निदा से मुराद ऐसे हरूफ जो किसी को पुकारने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, किसी को आपने बुलाना हो, पुकारना हो, तो उसके लिए जो हरूफ इस्तेमाल किए जाते हैं उन्हें मारिफा बनिदा कहा जाता है, उन्हें हरूफ निदा कहते हैं। और निदा के जरिए से, हरूफ निदा के जरिए से जो हर्फ मारिफा बनेगा उसे मारिफा बनेदा कहेंगे। जैसे या जिबाल, जिबाल पहाड़ों के कहते, पहाड़ों को कहा जाता है, ठीक है, या जिबाल, ए पहाड़ो। या रजुल, ए आदमी, रजुल नकरा है, लेकिन जब ए आदमी हमने कह दिया ए फुलानी, तो वो खास हो गया। वहां पे दस अफराद होंगे, जब एक की तरफ आप पुकारेंगे एक को या रजुल, अब वो एक खास मुतायन हो गया, तो इसको भी हम क्या कहेंगे, मारिफा बनेदा। तो आज का सबक हमारे यहाँ तक ही है।
तो बएतबार तायुन व आदम तायुन हमने पढ़ा कि इसम की दो किस्में हैं, मारिफा और नकरा। मारिफा जो मुतायन चीज़ पे दलालत करे, नकरा जो है गैर मुतायन चीज़ पे दलालत करे। मारिफा की फिर सात किस्में हैं, आलाम, पहले आपने बोलना है आलाम, दूसरे नंबर पे जमायर, तीसरे नंबर पे अस्माए इशारा, अस्माए मौसूला, मारिफा ब अल, मारिफा ब मुजाफ, मारिफा ब निदा। ठीक है, इसी तरह इससे पहले जो हमने सबक पढ़ा कि जो बोल भी इंसान बोलता है उसे लफ्ज कहते हैं, उसकी दो किस्में हैं, बामाना बेमाना, बामाना से मुराद मुहमल, बेमाना से मुराद मुहमल और बामाना से मुराद मौजू। फिर मौजू की दो किस्में, मुफरद और मुरक्कब। मुफरद का दूसरा नाम कलिमा। कलिमा की तीन किस्में, इसम फेल हर्फ। ठीक है, फिर इसम की तीन छह तकसीमात है। पहली तकसीम बेतबार तायुन व आदम तायुन, दूसरी तकसीम बेतबार जिन्स, तीसरी बेतबार तादाद, चौथी तकसीम बेतबार कबूल एराब आदम कबूल एराब, इसमें मौरब और मबनी आ जाएंगे। और पांचवी तकसीम बेतबार आमल, इसमें आमिल मामूल आ जाएंगे और मरफूआत मनसूबात मजरूरात सारे आ जाएंगे। और छठी तकसीम जो बेतबार इश्तिकाक व आदम इश्तिकाक, पहली तकसीम आज हमने पढ़ ली। मजीद जो पहली तकसीम से मुतालिक बातें हैं इंशाल्लाह वो कल पढ़ेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब के लिए इसको आसान बनाए और जितनी भी इसको सीखने सिखाने में रुकावटें हैं उन सबको दूर फरमाए। आप लोगों का काम ये है कि कुरान मजीद का एक सफ़ा तिलावत करना है। कुरान मजीद का क्या करना है, एक सफ़ा तिलावत करते हुए उसमें से आपने ज़मीर, ज़मीर कौन सी है, आलम कौन सी चीज़ है, इशारा और मौसूला और मारिफा बलाम जो अल जो है, और मारिफा बनिदा और मारिफा बमुजाफ की जो मिसालें हैं वो आप अपने पास नोट कर लीजिएगा। ठीक है।